2036 में चीन बनने जा रहा है दुनिया का सबसे बड़ा सुपर टेक्नोलॉजिस्ट देश। ऐसा चीन का मानना है, क्योंकि हाल ही में चीन का एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें चीन ने दावा किया है कि वे दुनिया का एक ऐसा स्पेस क्राफ्ट तैयार किया है जिसमें 20,000 आर्मी फोर्स को एक साथ लॉन्च किया जा सकेगा, और साथ में एक ऐसा सुपर साउट्रिक क्राफ्ट तैयार किया है जो कभी नष्ट नहीं होगा, बल्कि युद्ध में खुद का सुरक्षा कवच बना लेगा। हाल ही चीन ने इस स्पेस प्लेन का मॉडल लॉन्च किया है, जो आसमान में रहकर आर्मी फाइटर जेट को किसी भी देश में आसानी से उतार सकता है। वैसे आपको क्या लगता है कि चीन ये कर